एवरीवन, मैं डॉक्टर पूजा, एक होम्योपैथिक फिजिशियन, और आज मैं आपके लिए लाई हूँ होम्योपैथिक की अस्तमोविट सिरप, जो हमारी खांसी के लिए, दमा के लिए, सांस के लिए बहुत ही कारगर मानी जाती है। तो ये आज मैं आपको बताना चाहूँगी ये कौन कौन से होम्योपैथिक की मेडिसिन की कंपोजिशन से तैयार की जाती है और क्या क्या लक्षण देखने को मिलते हैं, सबके बारे में बताऊंगी। यदि आपको मेरी जानकारी महत्वपूर्ण लगे तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। तो स्टार्ट करते हैं कि ये कौन कौन सी मेडिसिन की कंपोजिशन से तैयार होती है। नंबर फर्स्ट है ब्लाटाओरी, नंबर सेकंड है इपिक, नंबर थर्ड है स्पॉन्जिया, नंबर 4 है रोमेक्स, नंबर 5 है स्ट्रोमोनियम, नंबर 6 है मैंथाविर, 7 है जस्टिशिया, नंबर 8 है नेटसल। इन सब मेडिसिन के कंपोजिशन से इसको तैयार किया जाता है। इसमें 1 एम पोटेंसी की सारी ही मेडिसिन ली गई है और ये हमारी सूखी खांसी, काली खांसी, अस्थमा की खांसी या बहुत पुरानी जो खांसी है, सांस फूलता हो या बलगम आता हो, सांस उखड़ता हो, खांसते खांसते आंखों से पानी आ रहा हो, इन सब कंडीशन में ये मेडिसिन बहुत ही कारगर मानी गई है और इसका बहुत ही अच्छा रिजल्ट है। यदि आपको नॉर्मल खांसी भी है तो आप इसको ले सकते हैं। अगर बच्चे को है दिक्कत खांसी की तो उसको 5 ml देना और बड़ों को 10 ml देना है। सुबह शाम दोपहर थोड़े से पानी के साथ मिलाकर देना है। इसका बहुत ही अच्छा रिजल्ट माना गया। आप इसको यूज़ कर सकते हैं बिना किसी रुकावट के। बुजुर्गों में सांस फूलने की जो बीमारी होती है, चलने फिरने से जो उनको खांसी आती है, उन सब के लिए भी ये बहुत बेस्ट मानी गई है। तो आप इसको ले सकते हैं। थैंक यू सो मच।